अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आप देख रहे हो राणा इकराम यूट्यूब चैनल। इसमें आपको कंप्रेशर के बारे में पूरी मालूमात मिलेंगी। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि अगली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके।